वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। मैं महताब सिंह खहरा, सरदार सुखपाल सिंह खहरा का बेटा हाँ जी। कल जो सरदार सुखपाल सिंह खहरा नाल होया, तड़के सवेरे 6 बजे पंजाब पुलिस, फाजिलका पुलिस साढ़े घर आई, साढ़े दरवाजे कुंडियां तोड़ के चोरां वांगू साढ़े मेरे फादर के कमरे के अंदर वड़ के उन्होंने अरैसट करन दा एक यतन किया गया। अरैसट करके फाजिलका कोर्ट विच पेश किया गया। सब तो पहला तो जी इस दुख के समय च मैं धन्यवाद करना चाहना सारयां दा, हर एक उस इंसान का जिन्होंने मेरे तक पहुंच करन दा यतन किया, मैनू फोन किया, मैनू मैसेज किया, मेरे मदर नू मैसेज किया। ऐसे कई सारे फोन सके कल दिहाड़ी च जो मैं अटेंड नहीं कर सकया सीगा, क्योंकि बहुत तुसी समझ सकदे हो कि एक बेतहाशा फोन साडे मेरे फादर दे हक विच मैनू पूरे पंजाब विचों, देश विचों ते बाहर बैठे पंजाबियों वालों जो सानू प्यार दिखाया गया, मैं तुहाडे सारयां दा दिल दीआं गहराईआं तों धन्नवाद करदा। मैं इह मेरी जिंदगी विच तक ही पिछले 2 सालां च दूजी वार हो गया कि सरदार सुखपाल सिंह खहरा नूं सरकारां ने जेल विच बंद कीता। सरदार सुखपाल सिंह खहरा कोई क्रिमिनल नहीं है। 2015 तों उन्हां दा एक नाम एक ड्रग्स केस विच लिया जा रहा, बड़े सनसनी केस विच सनसनी तरीके नाल लिया जांदा कि जी सुखपाल सिंह खहरा ड्रग मामला, किंग पिन इंटरनेशनल ड्रग ट्रेड। जिहड़े मेरे फादर नूं तुसी जानदे हो, जिहड़े मेरे परिवार सरदार सुखजिंदर सिंह खहरा नूं जानदे हो, 50 साल दा राजनीतिक एक समां कट चुका मेरा परिवार, अद्धी सदी, 50 साल एक बड़ा लंबा समां हुंदा है। साडे हल्के दे जिहड़े भलथ दे लोक ने उन्होंने 2022 दी इलेक्शनां विच मेरे फादर नूं जेल च बैठे हुए जिताया। इस तों मैनूं और पंजाबियों नूं महसूस हुंदा है कि पंजाब दे लोकां नूं जिहड़ी सच्चाई है ਉਹ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੱਚਾਈ ਪਤਾ। ਬੜਾ ਬੜਾ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਬੜੀਆਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਡਰੱਗਸ ਦਾ ਕੇਸ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਮਦਨ 3 ਕਰੋੜ ਸੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ 6-6.5 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ 6 ਸਾਲਾਂ ਵਿਚ ਆਪਣਾ ਖਰਚਾ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਈਡੀ ਦੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਵਿਚ ਕੋਰਟ ਵਿਚ ਕੋਗਨੀਜ਼ੈਂਸ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦਾ ਟ੍ਰਾਇਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿਚ ਅਸੀਂ ਰੈਗੂਲਰ ਬੇਲ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਵਿਚ 2022 ਵਿਚ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜਨਵਰੀ ਵਿਚ। ਬੜੀ ਹੈਰਾਨੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਏਜੰਸੀ ਲਾ ਰਹੀ ਸੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਟਰ ਹੁਣ ਕੋਰਟ ਵਿਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਦੇ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੇ ਬੇਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਸੀ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਨੂੰ, ਉਸੀ ਇਲਜ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮੁਕੱਦਮਾ ਹੈ ਇਹ 2015 ਦਾ ਮਾਰਚ ਮਹੀਨੇ ਵਿਚ 35 ਨੰਬਰ FIR ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿਚ ਸਦਰ ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਥਾਣੇ ਵਿਚ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਇਸ FIR ਵਿਚ ਨਾਮਜ਼ਦ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਤਕਰੀਬਨ ਜੇ ਮੈਂ ਗਲਤ ਨਾ ਹੋਵਾਂ ਤੇ 10 ਜਾਣੇ ਇਸ FIR ਵਿਚ ਅਕਿਊਜ਼ ਸੀਗੇ। 5 ਜਾਂ 6 ਸਪਲੀਮੈਂਟਰੀ ਚਲਾਨ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਗਏ। 2 ਸਾਲ ਟ੍ਰਾਇਲ ਚੱਲਿਆ, ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਦਾ ਨਾਮ ਇਸ ਕੇਸ ਵਿਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। 2017 ਵਿਚ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੀਗੀ ਸ਼ਾਇਦ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕਦੀ ਸੀ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰਟ ਵਿਚੋਂ ਸਮਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਨਾਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਿਚ ਸੀਗੇ, ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਬੜਾ ਇੱਕ ਸਟੈਂਡ ਲਿਆ ਜੀ ਕਿ ਇਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਵਿੰਡੈਟਾ ਹੈ, ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬੁਲੰਦ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਉਹ ਸੱਚ ਬੋਲਦਾ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਝੂਠੇ ਮੁਕੱਦਮੇ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਬਿਹਤਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਚੰਗਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਸੀ ਜਿੰਨਾ ਚੰਗਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੁਣ ਲਓ ਸਾਰੇ। ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਵੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿਚ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਆਪਸ ਚ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੋਨੇ ਰਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਹਰ ਵਕਤ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਵੀ ਔਰ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਜੈਸਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿਚ ਲੀਗਲ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ
किस तरह करना चाहिए। जो खैरा साहब वाला केस है भगवान जी, उदो खबर छपिया है कि आम आदमी पार्टी ने इंटरनल इंक्वायरी बिठाई है, इंटरनल इंक्वायरी यानी लीगल ओपीनियन लिया जा रहा है खैरा से। यह गल आम आदमी पार्टी के वलों आई सी, स्टेटमेंट थोड़ी भी आई सी, इंक्वायरी का बन रहा है यही है। देखो हम तो सुप्रीम कोर्ट ने भी राहत दी, जिहड़े मैटर है ना तो खैरा साहब का ना कि चार्जशीट है, ना किसी चलान च पेश किया, ना कोई एफ आई आर च है। किस तरह वह जो ने 319 के अंडर ले लिया, वह सानू जिहड़े दिल्ली के भी ने कुछ पंजाब के जिहड़े लीगल एक्सपर्ट ने उन्होंने कहा कि इस केस दे विच कुछ नहीं, यह सिर्फ पोलीटिकल वेंडेटा है और सियासी बदलाखोरी की हद है। कि वह सो जिहड़ियां गल्लां अज मैं 2023 कर रहा हां, 2017 लीडर बतौर लीडर ऑफ ओपोजिशन होंदे हुए यही गल्लां भगवंत मान ने सुखपाल सिंह खहरा बारे कीतियां। मुकदमा उही है, मुकदमा कोई नवा नहीं दर्ज किया गया। इस तो बाद इस वीडियो तो बाद सुप्रीम कोर्ट ने साडे खिलाफ साडा समनिंग ऑर्डर जिहड़ा है वह क्वॉश कर दिता। हुण मैनू कल दे मेरे जिन्ना मैं मीडिया नाल इंटरैक्ट किया उन्होंने मैनू कहा कि जी आम आदमी पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस विच कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिती है कि जी तुसी एसआईटी नू कहो कि जी तुसी अपनी कार्रवाई कर सकते हो। यह सरासर झूठ है। बड़ी हैरानी वाली गल है कि सरकार च बैठे चंगे चंगे नुमाइंदे, चंगे तो नहीं नुमाइंदे बैठे अज कैमरे के सामने झूठ बोल रहे ने। चार दो पेज का यह ऑर्डर है, पांच ये अंदर पैराग्राफ है। कई कोई कहना कि जी हाईकोर्ट के ऑर्डर विच स्टे नहीं है, वह यह स्टे ऑर्डर नहीं, एक क्वॉशिंग ऑर्डर है। स्टे ऑर्डर तो भी उत्ते वाला ऑर्डर यह सुप्रीम कोर्ट का, इहदे विच समनिंग ऑर्डर स्टे नहीं। स्टे तो बहुत छोटी गल हुंदी है, क्वॉश करके रद्द कर दिता गया। मैं धन्नवाद करदा उस परमात्मा दे सुप्रीम कोर्ट दे जजेस ने जिन्होंने सच देखिया इस केस विच। अज आपां हुण इस मान सरकार दे जो बदलाखोरी की नीति मेरे फादर के खिलाफ करदे मैं उहदा जिक्र करदा। 2022 विच जेल च बैठे सरदार सुखपाल सिंह खहरा नूं चिताया भलथ दे लोकां ने। मैं उहनां दा बहुत ऋणी है, मैं उन्होंने देनदार रहूंगा सारी उम्र अपने भलथ के लोगों का। उन्होंने जो जज्बा जो प्यार जो साथ दिखाया सी। 2022 तो बाद मेरे फादर सुखपाल सिंह खहरा ते 3 मुकदमे दर्ज किए गए। मैनू कल टाइम्स ना उत्ते जाण दा मौका मिलिया एक इंटरव्यू ते, मैं पता नहीं कि सी। उन्होंने कहा कि जी जे बदलाखोरी होंगी तो 1 साल 1.5 साल बाद क्यों तुहाडे खिलाफ कर दे। मैं दसदा जी 2022 की सरकार बनने तों बाद मेरे फादर ते 3 मुकदमे दर्ज किए गए। सब तो पहला एक FIR नंबर 174 उहदी कॉपी हजे अपलोड नहीं की गई है किसी वैबसाइट ते। एक ट्विटर ते एक पोस्ट नू शेयर करन वास्ते सरदार सुखपाल सिंह खहरा अते PPCC प्रेजिडेंट राजा वड़िंग साहब जी ते परचा दर्ज किया गया, सिर्फ एक पोस्ट नू शेयर करन वास्ते। उस तो बाद एक FIR नंबर 25 दर्ज की गई मेरे फादर ते कि जी ए एक SDN दे दफ्तर विच जाके उन्हों डराया, उन्हों धमकाया। तो इस FIR दे विच क्योंकि सारी बेलेबल ऑफेंसिस सी और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसिस सी, परचा दर्ज कराया नहीं जा सकता सी। इन्हां ने एक झूठी तारा विच ला के जी कहता जी कि इन्हां ने सुखपाल खहरा ने SDN नू बंदी बना के रखिया। असी हाईकोर्ट गए, सानू हाईकोर्ट विच रिलीफ मिली। अज तक उन्हां दो FIR विच चलान नहीं पेश किया गया क्योंकि तथ्य है नहीं इन्हां कोल, क्योंकि ये झूठ बोलते ने। इस तो बाद FIR नंबर 30 ये भी पुलिस थाने भलथ विच, FIR नंबर 25 ते FIR नंबर 30 विच सिर्फ और सिर्फ 12 या 13 दिन का फर्क सी। 13-14 दिन विच दो परचे सुखपाल सिंह खहरा ते दर्ज किए गए। FIR नंबर 30 PS भलथ इहदा बड़ा हैरान करन वाला एक, मैं ज्यादा लंबा नहीं जाना चाहता। यह FIR की जिहड़ी FIR नंबर 30 की एलीगेशन है, यह एलीगेशन है 1970 तो पहले दी आ। मेरे फादर सुखपाल सिंह खहरा उस समय 6 या 7 साल दे सी। उन्हां दा कोई अपनी सकी भैण नाल उन्होंने तबादला किया। वह तबादले दे विच रणजीत सिंह राणा जिहड़ा एक साडा हल्के दे विच आम आदमी पार्टी का जमानत जब्त करा के कैंडीडेट गया सीगा, वह शिकायत करता है कि जी खहरे ने अपनी सकी भैन नूं जमीन नहीं दित्ती। ते खहरा साहब दी मेरे फादर दी सकी सिस्टर नूं, मेरी भूआ जी नूं 72 साल दी उन्हां दी उम्र है, उन्हां नूं अक्यूज्ड बना के दित्ता। असीं उत्थे हाईकोर्ट गए, हाईकोर्ट ने इन्वेस्टिगेशन स्टे कर। एक साल विच 3 मुकदमे, 3 नवीं FIR ते चौथी ए जद
अरेस्ट की गई। ये तीन मुकदमे चो अरेस्ट नहीं कर पाए क्योंकि असि जब सू पता चलता सी कि झूठा मुकदमा दर्ज होया असि हाईकोर्ट जाते सी ते सानू हाईकोर्ट राहत दे दिंदी सी। ये मुकदमा इन्होंने चोरी छुपके लुक के ते पुलिस वाले इदा आए जिदा रात नू चोर आने। जिदा मैं कहा मेरे फादर कोई हार्डकोर क्रिमिनल नहीं है, उन्हों का गुनाह मैं अज मैं अक्सर जब मैं पिंडां च इलेक्शनां वास्ते जांदा सी मैं अपने फादर दे गुनाह गिनांदा सी। मेरे फादर का गुनाह यह है कि जब सिख नौजवानों ते युवापा लगती है वह उन्होंने घर जाके उन्होंने सहारा बनते हैं। पंजाब विच किते भी नशियां दे नाल किसे नौजवान की मौत हुंदी है उन्होंने घर अफसोस करन जांदे आ, उन्होंने भोगां ते जांदे आ। जद पंजाब दे नौजवानां नूं झूठे मुकदमियां विच प्रिवेंटिव डिटेंशन विच असाम भेजिया जांदा है उन्होंने वास्ते खड़दे ने। मैं गुनाह गिना रहा सुखपाल सिंह खैरा दे कि क्यों अज वह जेल च बैठे ने जद पूरे दुनिया विच हाहाकार मची कि जी हरदीप सिंह निज्जर नूं पंजाब इंडिया की सरकार ने कैनेडा की धरती से जाके असैसिनेट किया। सरदार सुखपाल सिंह खैरा ने भगवंत मान नूं सीएम पंजाब होने के नाते सवाल किया कि दसो जी की तुहाडा हक नहीं इस गल ते कोई बयान देना, यह उन्हों का गुनाह सी। जब जगराओं वाली कोठी ते आम आदमी पार्टी की एक एमएलए ने एनआरआई की कोठी ते कब्जा किया उस केस नूं लड़ाई लड़ी हाईकोर्ट तक लड़ाई लड़ी परचा दर्ज करवाया कोठी खाली करवाई, यह उन्हों का गुनाह सी। पंजाब का इतिहास शायद तुम मेरे को ज्यादा जानते हो, मैं कोई इतने किसी को सिखा नहीं आया। पंजाब के इतिहास में जब भी किसी ने इस धरती से धौन चुके पंजाब पंजाबीयत पंजाबी ते सिखां दी गल खास करके की है उन्हों हमेशा डराया ते धमकाया गया, उन्हों अवलता उन्हों मार ही दिता गया। जे उन्हों नहीं मार सकते तो उन्होंने जेलां च बंद किया गया, परचे दर्ज किए गए, डराया गया धमकाया गया। और मैनू माण है कि मैं सुखपाल सिंह खैरा का बेटा, हालांकि वह जेल च ने बड़ी दुनिया च ऐ दिखाया जा रहा है कि जी बड़ा वड्डा एक ड्रग किंग पिन है सुखपाल खैरा, पर मैनू माण है कि मैं एक ऐसे इंसान का बेटा है जो एक सच की लड़ाई लड़द, अपनी कौम की लड़ाई लड़द। ठीक है जो साढ़े तो खिंच के उन्होंने जेल च बंद कर दिता गया है, पर यह दुनिया गोल है, यह समा सदा इदा नहीं रहना, टाइम टाइम की गल है। परमात्मा जान बख्शे साडे विरोधियों, सुखपाल सिंह खैरा ने तो झल लिया है, परमात्मा साडे विरोधियों लत्तां च जान बख्शे कि जो साडा टाइम आऊगा जो साडा मौका आऊगा तो इन्हां नूं भी परमात्मा थोड़ा हौसला दे। तुहाडे सारयां दा मैं धन्नवाद करदा, वीडियो थोड़ी जी लंबी जा चुकी है। मैं अज दी वीडियो विच एक अपील करना चाहुंदा सी, एक फरियाद करना चाहुंदा सी तुहानूं सारयां नूं। कल जलालाबाद विखे सरदार सुखपाल सिंह खैरा दी इलाका मैजिस्ट्रेट दे अगे पेशी होगी। सो मेरी सारयां नूं उहनां लोकां नूं पार्टी दी लाइनां तों अक्रॉस पार्टी लाइन मेरी बेनती है कि जे तुहानूं लगदा है कि सुखपाल सिंह खैरा पंजाब पक्षी गल्लां करदे ने कौम दे हित विच गल्लां करदे ने ते अज उहनां दे नाल धक्का कीता जा रहा है, ते जे तुहानूं इह सारियां गल्लां मेरियां सच लगियां ते मेरी बेनती है कि आपां हुम हुमा के शांतमई ढंग नाल सरदार सुखपाल सिंह खैरा दा सवेरे 9 बजे जलालाबाद विच अपनी एक हौसला अफजाई करिए ते उहनां दा साथ देईए। तुहाडे सारयां दा मैं दिलों धन्नवाद करदा। बहुत सारे ऐसे लोग मैनूं अप्रोच कर रहे ने, मेरे को तां फोन नहीं चक्या गया, जे मेरे को किसी का फोन ना चक्या गया तो मैनूं माफ करना। तुहाडा सारयां दा दित्ता होया प्यार मेरे सिर मत्थे ते है, मैनूं तुसीं मन्नोगे कि मैं इस वार इस इलेक्शन इस अरेस्ट ते 1% भी नहीं घबराया। हो सकता कि जो ईडी ने अरेस्ट किया सानू मैनू इन्ना समझ नहीं सी, पर ऐतकी मैनू इदा लगता कि हर 2 साल बाद साडे ते सानू झुकाने की कोशिश की जा रही है। तो जे इन्हां नूं लगता कि सुखपाल सिंह खैरा नूं डरा सकते ने या चुप करा सकते ने फिर इन्हां दा वहम है, तो वहम सुखपाल सिंह खैरा आप कढ़ांगे। तुहाडे सारयां दा बहुत बहुत धन्नवाद जी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।